أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خير المبشرين والمنذرين، سيدنا وطبيب نفوسنا والشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وولايتهم وعطشهم أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي المزهر اللجائب، تجده هون لك في النوائب، كل هم وغم سينجلي بعلي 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 بعلي. ایک بلند ترین صلوات کا سہارا لے لے آپ حضرات مل جل کر، ایک اور بلند ترین صلوات کا سہارا لے لے آپ حضرات مل جل کر، ایک اور بلند ترین صلوات کا سہارا لے آپ حضرات آل محمد کی بارگاہ میں، اللہم صل علی محمد. سب سے پہلے تو حمد ہے اس خالق کائنات کی، اس خالق دو عالم کی، کہ جس نے اپنی حمد کو اہل بیت علیہ السلام کی حمد میں پوشیدہ کر دیا. اور یقینا ہم شکر گزار ہیں اس خالق کائنات کے، اس خالق دو عالم کے، اس واجب الوجود کے، اس علی الاعلا کے، کہ جس نے ہمیں ان ہستیوں کا ذکر کرنے کی توفیق دی ہے جس کے ذکر کو اس نے اپنے ذکر کی طرح بلند فرمایا. اور یقینا یہ وہی ذکر ہے کہ جب چاند نے کیا تو اسے چاندنی ملی، جب سورج نے کیا تو اسے روشنی ملی، جب ستاروں نے کیا تو انہیں چمک ملی، جب آسمانوں نے کیا تو انہیں بلندی ملی، جب پیغمبروں نے کیا تو انہیں پیغمبری ملی، بلکہ المختصر یوں کہوں کہ جب خدا نے کیا تو اسے پہچان ملی. اچھا، ایک گزارش ہے، اگر آپ حضرت تھوڑا سا سمٹ کے آ جائیں، اگر زحمت نہ فرمائیں، زحمت نہ ہو تو تھوڑا سا سمٹ کے آ جائیں آپ حضرت، کافی مومنین پیچھے بیٹھے. ایک اور بلند ترین صلوات کا سہارا لے لیں آپ حضرت مل جل کر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آواز کافی گرفتہ ہے ہماری، پچھلی سال بھی ہم آئے تھے، ماشاءاللہ سے محبتوں سے نوازا تھا آپ حضرات نے، آواز کافی گرفتہ ہے، لہذا ہم کوشش کریں گے جتنا ہو سکے پڑھنے کی، باقی جو ہے آپ کے ہاتھ میں، آپ اگر لائق داد سمجھے یا اگر آپ کی ہمت افزائی فرمائی تو انشاءاللہ کچھ باتیں آپ حضرات تک پہنچانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. عزیزان گرامی، جو اس مجلس کا عنوان ہم نے مقرر کیا ہے وہ ہے ولایت علی ابن ابی طالب. اور ظاہر سی بات ہے جو مقصد کربلا تھا اسی سے انشاءاللہ جو ہے آخری مجلس کا اختتام ہوگا. اور تھوڑی بہت عزاداری کے حوالے سے بھی کچھ باتیں آپ حضرات کی گوشہ گزار کریں گے. جو بزرگ تشریف فرما ہے وہ بس ہماری بات کی تائید کریں گے اور دعا دیں گے، اور جو میرے ہمسن بھائی اور میرے کمسن بھائی وہ انشاءاللہ میرے ساتھ رہیں گے، اور انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کچھ نئی باتیں آپ حضرات تک میں پہنچا سکوں.
तो लिहाजा देखिए एक मिसाल दे के समझा दूं कि जब कोई समंदर में डूबता है तो हलाक हो जाता है, जब कोई समंदर में डूबता है तो हलाक होता है, लेकिन यकीन जानिए कि इश्क़े अहले बैत का समंदर ऐसा समंदर है कि जब कोई इसमें डूबता है तो नायाब गौहर लेकर उभरता है। यानी जब अबू बेजर इसमें डूबता है तो अबू जर बनकर उभरता है, जब सलमान इसमें डूबता है तो मिन्ना अहले बैत की सनद लेकर उभरता है। थोड़ा सा आप हजरात जुड़े हैं ताकि कुछ बातें मैं आप हजरात तक पहुंचा सकूं। तो आइए पहले लफ्ज़े विलायत अरबी में, जैसे कि यहाँ पे क़िबला तशरीफ़ फरमाए मेरी बात की तायद फरमाएंगे इंशाल्लाह। ये जो अरबी ज़बान है इसकी एक खासियत यह है कि इसमें जो लफ्ज़ होते हैं उसका एक रूट वर्ड होता है, यानी उसका एक मजदर होता है, सोस जिसे कहा जाता है। वैसे तो दूसरी जबानों में कोई जैसे स्काई, एक एग्जाम्पल आपने कहा स्काई यानी आसमान, इंग्लिश में इसका कोई मजदर नहीं होगा, कोई इसका रूट वर्ड नहीं होगा। लेकिन अरबी का कमाल यह है, जैसे हमारा नाम है नासिर तो हमारा जो मजदर होगा यानी रूट वर्ड वो है नसर, नसर से नासिर, नसीर, नुसरत, ये सब अल्फाज वजूद में आते हैं। बात वाज़े हो रही है, यानी अरबी में हर चीज का एक मजदर होता है। अब विलायत वली ये सारे एक ही खानदान से हैं। वली के आम तौर पे माने जो है आप हजरात कई दफा सुन चुके हैं, वली का माना जो है अल्लाह का दोस्त, वली का माना जो है कुर्बत, किसकी कुर्बत, अल्लाह की कुर्बत। यानी आप जब नियत करते हैं तो हकीकत में देखे करीब होने से क्या मुराद है, इंसान जब करीब होने की बात करता है तो वो जिस्मानी एतबार से करीब होने की बात नहीं करता, रूहानी एतबार से करीब होने की बात करता है। तो आप जब वली खुरबत अल्लाह कहते हैं हकीकत में आप अहले बैत के करीब होते हैं, चूंकि आप अहले बैत के करीब हो गए तो उसे माना जाएगा कि गोया आप अल्लाह के करीब हो गए। ये एक वली का माना है। अच्छा, एक वली का माना जो लुगत में तो हमें मिले नहीं, लेकिन जब हमने अलामा अमीनी जिनकी किताब है अल गदीर उसका जब हम मुतायला कर रहे थे तो उसमें एक माने निकले और वो थे वली का माना है मदद की। वली यानी मदद करने वाला, ये एक माना है वली का। अब आइए अली उन वलीउल्लाह का तर्जुमा करते हैं। अली उन वलीउल्लाह का तर्जुमा क्या है? अली उन वलीउल्लाह यानी अली अल्लाह का वली है, अली अल्लाह का वली है। साहिबाने फहम हजरात तशरीफ फरमाए, उम्मीद करता हूं कि जुमला में आप हजरात तक पहुंचा सकूंगा। अली अल्लाह का वली है। अब वली के माना क्या है? मदद के, यानी अली अल्लाह की मदद है। तवज्जो कर रहे हैं आप, यानी अली अल्लाह की मदद है। बल्कि अल्फाज बदल के कहूं कि जबान-ए-इश्क में अली वलीउल्लाह को या अली मदद कहा जाता है। थोड़ा मुतवज्जो हो जाए। देखिए यकीनन ये जो फर्शेजा बिछाई गई और ये जो मजलिसेजा बरपा है ये अब्बास के परचम के साए में जो है मुनक़िद हो रहा है। यकीन जानिए आज भी जो है मौला गाजी के परचम के साए में हुसैन की मजलिस बरपा है, हुसैन का जिक्र बरपा है। क्यों? इसकी वजह क्या है? आखिरकार ये वजह क्या है कि अब्बास के परचम में इतनी कुव्वत है? एक मतला और एक शेर। थोड़ा सा ये माइक को हम हटा दे ताकि बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है, एक माइक काफी है मैं समझता हूँ। एक बुलंद तरीन सलवात का सहारा ले आप हजरात बुजुर्ग। तो बहरहाल अजीजा ने ग्रामीण जैसे हमने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि ये जो गाजी अब्बास के अलम में ताकत है, ये ताकत है क्या? एक मतला और एक शेर। आप हजरात के कल्ब के हवाले थोड़ा सा बेदार हो जाए और मेरा साथ दे ताकि कुछ बातें मैं आप हजरात तक पहुंचा सकूं। अजीजा ने गाजी ने परचम अब्बास की ताकत की क्या इल्लत है? क्यों अब्बास के परचम में इतनी ताकत है? अरे गाजी ने सदा की है इताअत तेरी ज़ैनब, गाजी ने सदा की है इताअत तेरी ज़ैनब। क्यों?
क्योंकि सरवर की हकीकत है हकीकत तेरी ज़ैनब। गाजी ने सदा की है इताअत तेरी ज़ैनब। सरवर की हकीकत है हकीकत तेरी ज़ैनब। और बातिल के झुकाने से कभी झुक नहीं सकता। बातिल के झुकाने से आखिरी आदमी तक इस मिसरे पे खास तवज्जो चाहेंगे। अरे बातिल के झुकाने से कभी झुक नहीं सकता है परचमे अब्बास पे ताकत तेरी ज़ैनब। हाय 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 है परचमे अब्बास पे ताकत तेरी ज़ैनब। ये शहजादी ज़ैनब की ताकत है जिसकी वजह से आज तक परचमे अब्बास सर बुलंद है। बरहाल अज़ीज़ आने ग्रामी, तो हम थे विलायत पे। विलायत यानी इख्तदार। दो लफ्ज है, एक है विलायत और एक है वलायत। विलायत का तारुख विला से है, मोहब्बत से है, और वलायत का तारुख है इख्तदार से, तसर्रुफ़े इलाही से। तवज्जो कर रहे हैं आप? नतीजा इंशाल्लाह आप हजरात तक कल पहुंचाएंगे। विलायत, अच्छा वली किसे कहा जाता है? हर एक को वली नहीं कहा जा सकता। वली जो है हर एक को नहीं कहा जा सकता। वली किसे कहते हैं? यानी जो कुदरत इलाही पे तसर्रुफ रखता हो, यानी कुदरत इलाही पे कंट्रोल रखता हो। एक मिसाल देके आप हजरात तक जो है बात वाज़े कर दें कि एक वाकया है कि मौला कायनात रास्ते पे जा रहे थे कि रास्ते में जो है एक यहूदी मिल गया। मौला कायनात उस यहूदी के साथ चल पड़े। बातें हो रही थी कि इतने में दरिया आ गया। इतने में एक दरिया आया। उस यहूदी ने मौला कायनात को देखा और कहा कि जो मैं जानता हूं अगर तुम भी जानते तो मेरी तरह तुम भी पानी के चल के पानी पर चल के उस पार हो जाते। ये कहकर वो पानी पर चल के उस पार हो गया। यानी वो जो यहूदी था वो पानी पर चलकर दूसरी पार दूसरी तरफ चला गया और मौला कायनात को देखने लगा। अब मेरे मौला ने अपना पहला कदम उठा के जैसे ही पानी पे रखा तो जो दरिया था वो दरिया बर्फ में तब्दील हो गया। अल्लाह वो दरिया बर्फ में तब्दील हो गया और मेरा मौला चलते हुए दरिया के उस पार आ गया। अब यहूदी हैरत में पड़ गया कि देखिए था पानी, मौला ने उसे बर्फ में तब्दील कर दिया। अल्लाह अकबर। ये है वली का इख्तियार। यानी अगर वली चाहे तो जमीन से पत्थर से पानी निकाल दे, पानी को पत्थर में तब्दील कर दे। इसे कहते हैं वली। ये होती है विलायत। अब जैसे मौला उस पार आए उस यहूदी ने हाथों को जोड़ा और कहा कि आप बताइए कि आप है कौन। मौला ने कहा मैं तो बता दूंगा कि मैं कौन हूं, पहले तू ये बता कि तू जो पानी के पार आया है क्रॉस करके जो आया है तो तूने क्या पढ़ा, तू कैसे आया है। तो उस यहूदी ने कहा कि हमारी किताब में लिखा है कि आखिरी दौर में जो पैगंबर होंगे उनका एक वसी होगा। अल्लाह हु अकबर। उनका एक वसी होगा, बस मैंने उसी का नाम पढ़ा है। मौला ने पूछा उसका नाम क्या है, कहा कि उसका नाम है या अली। अल्लाह हु अकबर। तो पता चला कि यहूदी अली का नाम लेकर पानी पर चल के दरिया को पार कर गया। अब उसने कहा आप बताइए कि आप कौन हैं। मौला ने मुस्कुराते फरमाया अरे तूने जिसका नाम लिया है वो अली, मैं अली इब्ने अबी तालिब ही तो हूं, मैं ही तो वो अली हूं। अल्लाह हू अकबर। तो पता चला अज़ीज़ाने गिरामी, मौला कह रहे थे क्या कहा, मैं ही वो अली हूं जिसका नाम लेकर तू दरिया को पार करके आया है। अब यहाँ मुसलमानों से एक सवाल है, तुम कहते हो कि या अली मदद कहना शिर्क है, अली मदद को नहीं आते। अरे तुम्हारा मेयार तो यहूदी से गिरा हुआ है, यहूदी अली को बुलाए तो वो मदद को आते हैं, तुम्हारी मदद को नहीं आएंगे। ये है मेयार। अल्लाह यानी उस यहूदी ने मौला कायनात का नाम लिया और वो दरिया को पार कर गया। अब अज़ीज़ा ने गिरामी, ये जो विलायत है अली की, ये यकीन जानिए कि ये ख्वाहिश खुदा है। ये ख्वाहिश खुदा है। दलील आप हजरात तक पहुंचाएंगे, ऐसी बात नहीं है। देखिए एक वाकया है, जल्दी जल्दी वाकये को पढ़ दे कि एक दफा रसूल खुदा अपनी अंगूठी पर कुछ लिखवाना चाहते थे।
तो आपने जो है मौला कायनात से अर्ज किया कि अली जाके बाजार में इस अंगूठी पे कुछ लिखवा लो। क्या लिखवा लो? मोहम्मद रसूलुल्लाह। क्या लिखवा? मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो बहरहाल गया और जाने के बाद जो है मौला कायनात ने जो है वो अंगूठी उस शख्स के पास ले गए और जाके उसकी अंगूठी दी और देकर कहा कि इस पे मोहम्मद रसूलुल्लाह लिख दो। उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह लिख दिया। लेकिन सामने की जो सामने का जो हिस्सा होता है उस पे उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा और अंगूठी के पीछे उसने लिखा अलीयुन वलीउल्लाह। तो जो है पदरा की उसने क्या लिखा? अलीयुन वलीउल्लाह। अब जो है मौला कहना था अंगूठी लेने के लिए और कहा कि अंगूठी दे। तो उस शख्स ने अंगूठी दी। कहा कि मौला आपने कहा था फकत मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखने के लिए, लेकिन पता नहीं कि मैंने कैसे अंगूठी के पीछे अलीयुन वलीउल्लाह लिख दिया। मैंने अंगूठी के पीछे कैसे अलीयुन वलीउल्लाह लिख दिया। तो बस मौला अंगूठी ली मौला ने और रसूल खुदा की खिदमत में हाजिर हुए। कहा कि या रसूल खुदा आपने जो कहा था वो तो उसने लिखा है, लेकिन अंगूठी के पीछे उसने अलीयुन वलीउल्लाह लिख दिया है। अंगूठी के पीछे उसने अलीयुन वलीउल्लाह लिख दिया है। तो फौरन वही आई, जिब्राइल नाजिल हुए और नाजिल होकर कहने लगे कि या रसूल खुदा ये जो अलीयुन वलीउल्लाह उस शख्स ने लिखा है उसने लिखा नहीं बल्कि अल्लाह ने लिखवाया है। थोड़ा सा जुड़िया आप हजरत, बल्कि अल्लाह ने अलीयुन वलीउल्लाह अंगूठी के पीछे लिखवाया है और ये कहा है कि मोहम्मद से कह दो कि जो मोहम्मद की ख्वाहिश थी वो मोहम्मद ने लिखवा लिया और जो मेरी ख्वाहिश थी वो मैंने लिखवा लिया। मौला सलामत रखे। मौला सलामत रखे। اللهم صل على محمد وعلى محمد جو آپ کی خواہش تھی اللہ اکبر تو پتا چلا کہ علی اللہ کی خواہش ہے علی کی ولایت اللہ کی خواہش ہے جو خواہش نہیں رکھتا جو خواہش نہیں رکھتا اس کی خواہش کا نام ہے علی انشاءاللہ آگے بات کو اور واضح کریں گے عزیزان اکرام علی ہے کون میرا مولا ہے کون اچھا ایک مثال دے کہ آپ حضرات کو سمجھا دیں کہ اگر کاغذ پہ ہم نے محمد لکھا اور ہم نے اگر کسی بھائی کو دیا کسی مومن بھائی کو دیا تو وہ کیا کرے گا اس کاغذ کو لے گا اور چومے گا نا چومے گا کیا کسی میں اتنی ہمت ہے کہ وہ اس کاغذ پہ کھڑا ہو جائے کیا کسی میں اتنی ہمت ہے ہم پیر کر دیں گے اس شخص سے جو محمد کے نام پہ کھڑا ہوگا یہی ہوگا نا جو بے احترامی کرے گا ہم کیا کریں گے اس کے پیر کاٹ دیں گے اچھا چلیے کیا کوئی فرشتہ کھڑا ہو سکتا ہے توجہ ہے آپ حضرات کیا کوئی فرشتہ نام محمد پہ کھڑا ہو سکتا ہے نہیں کھڑا ہو سکتا اچھا یہ بتا کہ آدم کھڑے ہو سکتے ہیں کیا نوح کھڑے ہو سکتے ہیں کیا ابراہیم کھڑے ہو سکتے ہیں کیا عیسیٰ کھڑے ہو سکتے ہیں کیا موسیٰ کھڑے ہو سکتے ہیں یعنی کوئی پیغمبر محمد کے نام پہ نہیں کھڑا ہو سکتا اللہ اکبر جملہ دے رہا ہوں اگر پہنچ جائے تو ہمت افزائی فرما دیجئے گا کوئی نبی کوئی مرسل پیغمبر کے نام پہ بھی کھڑا نہیں سکتا ارے سلام کیجئے اس علی کو جب بتوں کو توڑا گیا تو وہ علی محمد کے کاندھوں پہ اپنی نالین سمیٹ کھڑ گیا اللہ اکبر یا علی یعنی وہ علی اپنی نالین سمیٹ اللہ اکبر رسول نے کہا کہ نالین نہ اتارنا علی اور نالین سمیٹ محمد کے کاندھوں پہ آ گیا میرا مولا اب میں نہیں جانتا کہ آپ حضرت جملے کا کیسے استقبال کریں گے عزیزان اکرامی مولا کائنات آ گئے محمد کی پشت پہ یعنی نبوت کی پشت پہ ہے امامت اور میں نے ایک دفعہ واقعہ پڑھا ہے کہ جب مولا عباس کی عمر تھی 3 برس تو مولا نے علی کو اپنے مولا نے عباس کو اپنے کاندھے پہ اٹھایا تو مجھے جملہ کہنے دیئے کہ جو محمد کے کاندھے پہ
पे आता है उसे अली कहते हैं, और जो अली के कांधों पे खेलता है उसे अब्बास कहते हैं। जो अली के कांधों पे सवार हो जाए, अल्लाह हू अकबर, यानी जो इमामत के कांधों पे सवार हो जाए उसे अब्बास कहा जाता है। पिछली टाइम हमने जो है मजलिस में ये अर्ज किया था, शायद आप हजरात के जहन में होगा, देखिए मौला अब्बास कोई आम शख्सियत नहीं है, मौला गाजी कोई आम शख्सियत नहीं है। देखिए एक बात आप हजरात जान लीजिए, मोहम्मद का साया नहीं था, ये बात हमने पिछली मजलिस में अर्ज किया था, बस जोड़ रहे हैं क्योंकि थोड़े लोग परेशान ना हो जाए कि ये क्या बात है, मौला अब्बास को इतना बड़ा, हमारी हैसियत है बढ़ाने की, जिसे अल्लाह ने बुलंद किया हम उसे बुलंद करेंगे, हाँ जिसे अल्लाह ने खुद बुलंद किया है क्या हम उसे बुलंद करेंगे। देखिए रसूल खुदा का साया नहीं था, था रसूल खुदा का साया नहीं था। शबे हिजरत जब मौलाए कायनात लेटे हैं तो सबने क्या कहा, सबने एतराफ किया ना कि ये मोहम्मद सो रहे, यानी जैसे मोहम्मद का साया नहीं था वैसे ही अली का साया नहीं था, बात वाजे हो रही है, वैसे ही क्योंकि इमाम का साया नहीं होता, क्योंकि अल्लाह को ये गवारा नहीं कि साया जो है इमाम के आगे चले, क्योंकि बाज़ औक़ात साया आगे चला जाता है, तो लिहाजा साया कभी इमाम का होता नहीं। अब सिफीन में जब मौला अब्बास आए थे तो सबने कहा कि ये अली आ रहे हैं, अगर अब्बास का साया होता तो लोग पहचान लेते कि ये अली नहीं कोई और है। मुतवज्जे आप हजरत, बस ये बात आप हजरत को हमने जोड़ने के लिए अर्ज किया, तो पता चला कि जैसे मोहम्मद का साया नहीं वैसे अली का साया नहीं, जैसे अली का साया नहीं वैसे अब्बास का साया। अजीज ने यकीन जानिए कि इन हस्तियों की क्या बात की जाए, इनके गुलामों के मुतालिक सोचा नहीं जा सकता, इनके जायरीन के मुतालिक सोचा नहीं जा सकता, क्या अहमियत है जायरीन की, अल्लाह अकबर। यकीन जानिए एक फजीलत हम जायर की बयान कर दे, क्योंकि माशाल्लाह से काफी लोग जो है इस बार अरबईन पे जो है करबला गए थे, उन्होंने इस चीज का मुशाहिदा किया होगा, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह काफी तादाद में इस साल लोग अरबईन पे पहुंचे थे। जायर की एक फजीलत हम बयान कर दे और फिर बात को तमाम करते। अजादारो जहन्नुम की जो आग है, जहन्नुम की जो आग है, रिवायतों में मिलता है कि अगर सुई के नाके के बराबर भी अगर जहन्नुम की आग को खोल दिया जाए तो ये दुनिया जल के राख हो जाएगी, यानी कि आयना जल के राख हो जाएगी। और अजीजा ने ग्रामी मिलता है रिवायतों में कि जो जहन्नुम में दुश्मनान अहले बैत को मारने वाला ताजिया होगा, जो ताजियाना होगा, माजरत चाहेंगे, जो ताजियाना होगा जिससे दुश्मनाने अहले बैत को मारा जाएगा, तो वो अगर दुनिया के समंदरों पे मारा जाए तो समंदर खुश्क हो जाए, अल्लाह होगा, समंदर अगर हजार साल तक भी सफर तय किया जाए तो फिर भी समंदर की तय तक सरफेस तक नहीं पहुंच सकते, यानी ये है समंदर। और अगर एक ताजियाना अगर मारा जाए तो समंदर खुश्क हो जाए, और जो जंजीर है जो दुश्मनाने अहले बैत को पहनाई जाएगी वो जंजीर अगर पहाड़ों पे रखी जाए तो पहाड़ धस जाए, अल्लाह हू अकबर, ये है जहन्नुम। बल्कि हदीसों में यहां तक मिलता है कि अल्लाह ने जो 70 हिस्से हैं आग के उसमें से फकत एक हिस्सा इस जमीन पे उतारा है, आग के जहन्नुम की आग के 70 हिस्से हैं उसमें से फकत एक हिस्सा इस जमीन पे उतारा है, और वो जो हिस्सा आग का जमीन पे है वो भी अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता है कि ऐ अल्लाह हमें वापस जहन्नुम में ना भेजना, यानी ये उसकी हरारत है, ये आग है। अब मैं नहीं जानता आप इतना जुमला कैसे सुनेंगे, जहन्नुम की तारीफ मैंने आप हजरात की गोशे गुजार कर दी है। अजादार और रिवायत कहती है कि मौला सादिक ने इरशाद फरमाया कि रोज़े महशर जहन्नुम की आग अगर ज़ायरे हुसैन को देख ले तो वो ठंडी हो जाएगी, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, यानी अगर रोजे महशर अल्लाह ज़ायरे हुसैन पे एक निगाह कर ले तो वो ठंडी हो जाएगी, क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी। जरा सोचिए ज़ायरे हुसैन की क्या अहमियत है। बराल अजीज आने ग्राम मैं बात को तमाम कर रहा हूं, तो जैसे मैंने अर्ज किया कि विलायत वली किसे कहा जाता है, बहुत ही मुख्तसर सी तारीफ मैंने आप हजरात के दरमियान में पेश की है। अब एक शेर दिल कह रहा है कि जो है मैं पढ़ दूं विलायत के हवाले से, और यकीन जाने जो मेरा अकीदा है वही मिंबर पे पढ़ रहा हूँ, अगर आपका अकीदा भी वही है तो जरूर मेरी हौसला अफजाई फरमा दीजिएगा कि दौलत के वास्ते है ना शोहरत के वास्ते,
दौलत के वास्ते है ना, शोहरत के वास्ते है जिंदगी अली की विलायत के वास्ते। दौलत के वास्ते है ना, शोहरत के वास्ते है जिंदगी अली की विलायत के वास्ते। जब अजादार मातमी जुलूस में होते हैं तो इनके दिल को एक सुकून मिलता है। वो सुकून क्या है, मुलाजा फरमाइएगा। दौलत के वास्ते है ना, शोहरत के वास्ते है जिंदगी अली की विलायत के वास्ते। हर मातमी जुलूस में क्यों मुतमइन ना हो, हर मातमी जुलूस में क्यों मुतमइन ना हो, अब्बास का अलम है हिफाजत के वास्ते। मौला सलामत रखे, अब्बास का अलम है हिफाजत के वास्ते। अल्लाह अकबर। देखिए इस परचम की जो हवा है वो आम हवा नहीं है। अल्लाह अकबर। जो निस्बत हो गई मौला गाजी से, एक आयत है वो पढ़ के जल्दी से हम बात को तमाम करते हैं। जो वक्त हमें दिया गया इंशाल्लाह उसी के अंदर बात को समेटना है। सूरह यासीन की एक आयत है जिसमें इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून। यानी रब्बे रहीम की तरफ से उन पर सलाम है, वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, और उन्हें मुजरिमीन को, मुजरिमों को अलग होने के लिए कहा जा रहा है। मुजरिमीन को, मुजरिमों को अलहदा होने के लिए कहा जा रहा है। अब इस आयत की तफसीर में मासूम ने इरशाद फरमाया कि जब रोजे महशर होगा तो जो सारी मखलूक खड़ी होगी तो वो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगी कि ए अल्लाह जल्द से जल्द हिसाब कर, ख्वाह हमें दोजख में ही क्यों ना जाना पड़े। मतलब इतनी देर अल्लाह जो है खड़ा रखेगा उन्हें, मखलूक जो है आजिज हो जाएगी और कहेगी कि ए अल्लाह जल्द से जल्द हिसाब कर, ख्वाह हमें दोजख में ही क्यों ना, अल्लाह अकबर, ख्वाह हमें दोजख में ही क्यों ना जाना पड़े। तो फौरन एक हवा आएगी, तफसीर कहती है एक हवा आएगी और हलालियों को अलग करेगी और मुजरिमों को अलग करेगी। यानी वो हवा जन्नतियों को अलग करेगी और दोजखियों को अलग करेगी। मुतवज्जे नहीं कर रहे हैं आप? वो हवा जन्नतियों को अलग करेगी और दोजख वालों को अलग करेगी। तो ये हवा क्या है, ये हवा क्या है? अजीजा निगरा भी रिवायतों में मिलता है अल्लाह अकबर कि जब जनाब इब्राहिम काबे की तामीर कर रहे थे तो उन्हें पता नहीं था कि तामीर कैसे करना है, तो अल्लाह ने एक हवा भेजी थी जो इब्राहिम की रहनुमाई फरमा रही थी और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बताती थी कि तामीर काबा कैसे करना है। और उस हवा का नाम था सकीना। अल्लाह अकबर। पढ़े ही आहिस्ते से और आसानी से आपने सुन लिया। उस हवा का नाम था सकीना। एक हवा आएगी रोजे महशर जो हलालियों को अलग करेगी और हरामियों को अलग करेगी। शेर में मैंने ये बात कहने की कोशिश की है, उसी के लिए तमीज आप हजरात के दरमियान में हाजिर की है कि जिसने सर पर, वो हवा को अपने जहन में रखिएगा, जिसने सर पर अलम करबला रखा है आसमानों ने उसे सर पर बिठा रखा है। जिसने सर पर अलम करबला रखा है आसमानों ने उसे सर पर बिठा रखा है और चल के आता है वहां काबा जियारत के लिए, जिस जगह घर में मेरे फर्शे अजा रखा है। चल के आता है वहां काबा जियारत के लिए, जिस जगह घर में मेरे फर्श अजा रखा है। देखिए यकीन जानिए, ये जो फर्श अजा है इसकी अहमियत को हम नहीं समझ सकते। अल्लाह अकबर। इसकी अहमियत को जाफर शूसरी अपनी किताब खसाइसुल हुसैनिया में लिखते हैं कि ये जो फर्श अजा है ये इतना बुलंद है, इतना बुलंद है कि अर्श खुदा भी फर्श अजा को अपनी निगाह झुका कर देखता है। अल्लाह अल्लाह हो, यह है फर्श अजा की अहमियत। कौन फर्श अजा की अहमियत को समझ पाएगा? जिसने सर पर अलम करबला रखा है आसमानों ने उसे सर पर बिठा रखा है, चल के आता है वहां काबा जियारत के लिए, जिस जगह घर में मेरे फर्श अजा रखा है। अच्छा देखिए एक बात यहाँ पे जो है हमारे जहन में आ रही है वो आप हजरात को बता दे और फिर अपनी बात को तमाम करते। ठीक है, फर्श अजा जो है जाफर शूसरी कहते हैं कि ये है मुसल्लल्लाह।
ये है अल्लाह का मुसल्ला। किताब का नाम है खसाइसुल हुसैनिया। इस हकीर के पास अभी भी पीडीएफ में मौजूद है, नुस्खा भी मौजूद है कि फर्श अजा है अल्लाह का मुसल्ला। परेशान हो गया आप। फर्श अजा है अल्लाह का मुसल्ला, यानी मुसल्ले पे होता क्या है? मुसल्ले पे इबादत होती है, लेकिन अल्लाह तो इबादत नहीं करता। क्या अल्लाह इबादत करता है? अल्लाह इबादत नहीं करता, लेकिन फर्श अजा अल्लाह का मुसल्ला है। तो फिर इस मुसल्ले पे होता क्या है? आप मुसल्ले पर अल्लाह के करीब होते हैं, और फर्श अजा वो मुसल्ला है जहां अल्लाह आपसे करीब होता है। फर्श अजा वो मुसल्ला है जहां अल्लाह आपसे करीब होता है। ये है मुसल्लल्लाह, यानी अल्लाह का मुसल्ला। पता नहीं कि मैं बात आप हजरत तक पहुंचा सकूंगा या नहीं, यानी ये है अल्लाह का मुसल्ला। अब अजीज अली ग्रामी, मुसल्ले पे होता क्या है? इबादतें होती है, अल्लाह तो इबादत नहीं करता। एक दफा वो मौलाना मौदूदी का एक वाकया आप हजरत ने सुना होगा कि वो एक बच्चों के दर्स में आए और आके जो है बच्चों के सवाल के जवाब दे रहे थे, तो पीछे एक बच्चा बैठा था। उसने उठ के सवाल किया कि मौलाना ये बताइए कि अल्लाह क्या कर रहा है? मौलाना ये बताइए कि अल्लाह क्या कर रहा है? अब मौलाना परेशान, जो मौदूदी थे परेशान हो गए, अहले सुन्नत के आलिम दीन है वो, परेशान हो गए और थोड़ी देर सोचने लगे। कहा कि अल्लाह तो कुछ नहीं कर रहा। अब उस बच्चे ने जवाब दिया, उस बच्चे की उम्र थी 12 बरस की। उस बच्चे ने जवाब दिया कि मौलाना मैं जानता हूं कि अल्लाह क्या कर रहा है। अल्लाह हू अकबर, मैं जानता हूं कि अल्लाह क्या कर रहा है। मौलाना मोदी ने उसे सामने बुलाया, समझ गया कि ये पीछे वाला नहीं सामने आने वाला बच्चा है। तो बराबर उसको सामने बुलाया और बताओ तुम कैसे जानते हो कि अल्लाह क्या कर रहा है? तो उसने एक आयत पढ़ी, अल्लाह और मलाइका, अल्लाह और मलाइका सलवात पढ़ रहे हैं, अल्लाह और मलाइका सलवात पढ़ रहे हैं। तो पता चला कि फर्श अज़ा वो मुसल्ला है जहां अल्लाह और मलाइका आले मोहम्मद पे दुरूद पढ़ते हैं। अल्लाह फर्श अज़ा वो मुसल्ला है। اللهم صل على محمد, फर्श अज़ा वो मुसल्ला है। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह हू अकबर या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हाथों को बुलंद करके पूरी ताकत, या अली, माशाल्लाह, अल्लाह हू। बड़ी अहमियत है इस फर्श अज़ा की। अल्लाह हू अकबर, कौन इसकी अजमत को सोचे जो अल्लाह का मुसल्ला हो। अल्लाह हू अकबर, जो अल्लाह का मुसल्ला हो। ऐसे ही जो एक साहब ने जो है, यकीन जानिए जो हमारे उलमा गुजरे हैं, उनकी जूती अगर हमारे सरों पे रखी जाए तो कम है, उनकी खाक भी अगर उठा के हमारे सरों पे रखी जाए तो बहुत कम है। एक शख्स ने सवाल किया कि अल्लाह कादिर है, वो चाहता तो दूसरा अली बना सकता, वो अगर चाहता तो दूसरा हुसैन बना सकता, वो चाहता तो दूसरा हसन बना सकता। फिर आप क्यों इतना इतराते हैं कि हर बार अली अली, हर बार हुसैन हुसैन? क्या अल्लाह इस बात पे खादिर नहीं है कि वो दूसरा अली बनाए या दूसरा हुसैन बनाए? सलाम दो उस आलिम दीन के, क्या खूबसूरत जवाब उन्होंने दिया है कि बेशक अल्लाह चाहता तो दूसरा अली बना सकता, अल्लाह चाहता आखिरी आदमी तक। तवज्जो, मैंने बात को समेट दिया। अल्लाह चाहता तो दूसरा अली बना सकता, अल्लाह चाहता तो दूसरा हुसैन बना सकता, लेकिन अल्लाह ये जानता है कि जब एक अली तुम्हारे हल्लक से नहीं उतरा तो दूसरे अली को कहां बर्दाश्त कर। जब एक अली तुम्हारे हलक से नहीं उतर सकता अल्लाह हू अकबर, तो दो अली को बर्दाश्त कर पाओगे? अल्लाह हू अकबर। बस अजीजा ने गिरामी, हमने बात को तमाम किया और मेरे छोटे भाइयों के लिए एक पैगाम, और फिर हमने बात को खत्म कर दिया। यकीन जानिए
ये जो फर्श अज़ाए बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है, इतनी बड़ी नेमत अभी हमने बहुत कुछ है कहने के लिए फर्शे जा के मुतालिक जो है अभी मतलब हमने एक मजलिस भी पढ़ी थी शाम, उसमें कुछ और फजीलतें बयान की थी लेकिन वो बयान करने का वक्त नहीं है। तो लिहाजा एक नसीहत मेरे छोटे भाइयों के लिए, हाथ जोड़ के जो मेरे छोटे भाई उनके लिए एक नसीहत जरूर करना चाहूंगा। बुजुर्ग तो खैर बहरहाल इससे बरी है, मैं छोटे भाइयों के लिए नसीहत जरूर करना चाहूंगा। देखिए तस्बीह का हर दाना बहुत अहम है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर तस्बीह से एक दाना तोड़ लिया जाए तो सारी तस्बीह बिखर जाए, सही है ना? आजादारों, आजादारी की जो तस्बीह है जिसको शहजादी ज़ैनब ने बनाया है, एक दाना है हदीस किसा, एक दाना है सलाम, एक दाना है मरसिया, एक दाना है फजाइल, एक दाना है मसाइल, एक दाना है मातमदारी, एक दाना है पुरसदारी। यानी इस तस्बीह को कभी बिखरने ना दीजिएगा, बड़ी हिफाजत कीजिए इसकी, मेरे छोटे भाइयों से कह रहा हूँ। क्योंकि देखिए आज के दौर में किताबें पढ़ना बहुत मुश्किल है, अगर कोई पढ़ रहा है जेरे साया में, ऐसा नहीं कि आप बस किताब उठा ले और बैठ जाए, जरूरी है कि किताब पढ़ने से पहले आप किसी से बात करें, किसी आलिम की साये में आप जो है किताब को पढ़े ताकि वो बातें आप हजरात तक पहुंच सके और जो चीजें आप नहीं समझ सकते वो आपको बेहतर तरीके से समझा पाएंगे। क्योंकि हमारे पास इल्म का कोई और सोर्स है ही नहीं सिवाय फर्श अज़ा के। ये फर्श अज़ा एक वाहिद सोर्स है जिससे आप इल्म हासिल कर सकते हैं। अगर ये हमसे छूट गया यकीन जानिए फिर कुछ हाथ आने वाला नहीं। अल्लाह हो, बस हमने तमाम किया, फजाइल हमने तमाम किए, अब जिसके लिए आप आए हैं और जिसके लिए एक बीबी जन्नतुल बखी से टूटी हुई फसलियां लेकर आती है, हाँ ज़्यादा रुख यकीनन दाद आप दे या ना दे ये एक अलग बात होती है। क्योंकि यकीन जानिए कि जाहिर सी बात है जाकिर की अपनी मेहनत होगी, अगर वो मेहनत करेगा तो उसकी हौसला अफजाई की जाएगी, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन रोना आपका हक है, ज़्यादा रुख रोने में कमी ना करना, और अगर रोना ना भी आए तो कम से कम चेहरा ज़रूर बनाना रोने का। क्योंकि देखिए ये वो मजलूम घराना है, अमूमन होता क्या है जब किसी के घर में कोई मरता है तो लोग उसके घर पे जाके पुरसा देते हैं, यही होता है ना? कितनी मजलूम है जहरा के हुसैन अपने बेटे का पुरसा लेने के लिए फर्श अज़ा पे आती है, हर घर जाती है। अल्लाह अकबर, कितनी मजलूम है मेरी बीबी के पुरसा लेने के लिए खुद आती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आज़ादा रहो, यकीन जानिए ये वो मजलूम घराना है कि इतने जुल्म किए हैं, इतने जुल्म हुए हैं करके मौला सादिक की एक हदीस है, अगर आपने उस हदीस को महसूस कर लिया यकीन जानिए घरों तक रोते हुए जाएंगे आप। बड़ी हसास हदीस है जिसे मौला सादिक ने इरशाद फरमाया कि मौला सादिक इरशाद फरमाते हैं कि जबान के जख्म से ज्यादा, तलवार के जख्म से ज्यादा जबान का जख्म गहरा होता है। और आगे मेरे मौला कहते हैं कि अगर कुरान में हम पर जुल्म करना वाजिब होता तब भी हम पर उतना जुल्म नहीं होता जितना हुआ है। अल्लाह अकबर, अल्लाह, इतना जुल्म हुआ है, बल्कि यूं कहूं कि आले मोहम्मद पे जुल्म नहीं हुआ बल्कि आले मोहम्मद पे जुल्म को ईजाद किया गया। अल्लाह, यानी दुश्मन नए नए तरीके ढूंढा करते आले मोहम्मद को सताने के लिए। आले आपकी आंखें नम हो गई, मौला सलामत रखे आप हजरात को, बस रोते रहना, ज्यादा रो, पता नहीं अगले साल कौन जिंदा रहने वाला है, पता नहीं अगले साल कौन नोहा करने के लिए जिंदा रहेगा, पता नहीं कौन अगले साल पुरसा करने के लिए जिंदा रहेगा, पता नहीं कौन अगले साल मातमदारी करने के लिए जिंदा रहेगा, बस जी भर के रो लेना क्योंकि कुछ ही लम्हों में आपकी कैफियत बदल जाएगी,
आप अपना लिबास तब्दील कर लेंगे, आप घरों पे जाएंगे और एक खुशी का माहौल होगा। लेकिन यकीन जानिए, गैबत में बैठा इमाम जब तक खून के आंसू बहाएगा, जब तक खून हुसैन का बदला ना लिया जाए, तो लिहाजा रोने में कोई कमी ना करना। आजादारो मौला सलामत रखे, आपकी आंखें झलक पड़ी है। आजादारो मैं कुछ मसाइब जो है इस मासूम जिसका ताबूत आप हजरात उठा रहे मौला हसन अस्करी के बयान करना चाहूंगा और फिर जल्दी जल्दी से मैं बात को अपनी समेट दूंगा। देखिए आप में से यहाँ काफी लोग हैं, देखिए मसाइब महसूस करने का वह नाम है। मैं अमूमन कोशिश करता हूँ कि सख्त रिवायतें ना पढ़ी जाए, कोशिश यही होती है कि कुछ नफसियाती बातें पढ़ी जाए, क्योंकि अगर आपने एहसास कर लिया तो यकीनन बहुत गिरिया करेंगे। अजादारो आप में से कई लोग यहाँ जो तशरीफ फरमाए 28 साल के हैं, उनकी उम्र 28 बरस की है, और बहुत से ऐसे लोग हैं बुजुर्ग भी हैं जो 28 साल की उम्र को पार कर चुके हैं। आप जानते हैं 28 साल में जवान कितना कवि होता है, कितना मजबूत होता है, यही है ना। अजादारो रिवायत कहती है कि जब ये जो मेरा मौला है इमाम हसन अस्करी, आपकी जब शहादत वाकई हुई तो आपकी उम्र थी 28 बरस, आपकी उम्र थी 28 बरस की। रिवायत कहती है कि जहर का असर इमाम पे इतना शदीद हुआ कि मेरा मौला बैठकर नमाज पढ़ रहा था। अल्लाह हू अकबर, मेरा जो मौला है वो बैठकर नमाज पढ़ रहा था। अरे होता क्या है, दूसरे मासूमीन को जहर दिया गया और इस मासूम को जहर दिया गया, लेकिन एक बहुत बड़ा फर्क है, दूसरे मासूम को फकत जहर दिया गया, लेकिन इस मासूम को जहर देने के बाद इस मासूम की हथेलियों पर ताजियाने बरसाए गए। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह हू अकबर, इस मासूम की हथेलियों पर ताजियाने बरसाए गए। हाँ ज़ादारो, 6 दिन ये मेरा मौला तड़पा है, बहुत तड़पा है और छिप छिप के रोया है। यही वजह है कि आप इसे छिपता छुप ताजिया कहते हैं, लफ्ज है छिपना, यानी यही वजह है जो आप छुप ताजिया कहते हैं, क्योंकि इमाम घुट घुट के रोया है। अगर इमाम रोने की कोशिश करता तो लोग जो मलून थे, जिसको अहमद मोहम्मद अब्दुल्ला ने रखा था ताकि इमाम को ताजियाने मारे, तो जैसे ही इमाम की आंखों से आंसू आते तो ये मलून ताजियाना लेकर इमाम पे बरसाना शुरू कर देते। अल्लाह हू अकबर। हाँ ज़ादा रो, बस एक दो और बातें और मैंने जो है अपनी बात को तमाम किया। अजादारो काफिला रवाना हुआ, यही अय्याम है, रिवायतों में मिलता है यही वो अय्याम है जिस दिन काफिला जो है मदीना वापस आया है। अब जब काफिला मदीना वापस आया, शहजादी जैनब ने खुद को कब्र रसूल पे गिरा दिया। मैं सारे मसाइब नहीं पढ़ूंगा जो अमूमन जो है पढ़े जाते हैं, बस एक रिवायत में इसमें जरूर पढ़ना चाहूंगा। अजादारो शहजादी जैनब ने कब्र रसूल पे जाके कहा कि ए नाना, मैं जब आपकी कब्र पे आती थी तो रात की तारीख में आती थी, मैं जब आपकी कब्र पे आती थी रात की तारीख में आती थी, और आपकी कब्र के पास एक दिया रखा होता था, मेरे भाई हसन और हुसैन उस दिए को बुझाया करते थे ताकि किसी नामहरम की नजर मुझ पे ना पड़े। अल्लाह हू अकबर, जरा सोचिए अजादारो, वो भी जो रात की तारीखी में कब्र रसूल पे जाया करती थी, उसे भरे बाजार से शराबियों के मजमे से गुजारा गया, कोई पत्थर फेंक रहा था। अरे यहाँ तक रिवायत में मिलता है जिसके हाथ में जो मिलता वो सैदानियों को बाजार शाम में फेंक के मार रहा था। अल्लाह हू अकबर, आपकी आवाजें बुलंद हो गई। हाँ ज़ादारो, ये बैन शहजादी ने किए, शहजादी ने किए, और आप नाना की कब्र से हटी। बस मैंने मसाइब को तमाम किए, नाना की कब्र से हटी, इस दफा गई अम्मा जहरा की कब्र पे, और रिवायत कहती है कि जहरा की कब्र पे जाके जैनब ने खुद को गिरा दिया और कहने लगी, अम्मा हुसैन को कत्ल कर दिया गया, अम्मा अकबर के कलेजे को जख्मी किया गया, अम्मा असगर को तीर नहीं बल्कि असगर को जिबा किया गया। और ये कहते कहते जैनब ने कुछ अपने पास से निकाला, कहा कि अम्मा जब कोई जाता है वतन से दूर तो तोहफे लाता है ना, जैनब भी आपके लिए एक तोहफा लाइए, आप जाने आपके आंसू जाने। मैंने बात को तमाम किया, ये कह के जैनब ने कुछ निकाला, आप जानते हैं क्या निकाला, जैनब ने एक कुर्ता निकाला जो हुसैन का कुर्ता था,
फटा के खबरें जहरा पे रख दिया, खबरें जहरा लरसने लगी। ज़ैनब कुर्ते को हटा ले कहीं कयामत ना आ जाए। शहीदी के अश्क बार है हम, गमे अलम शहीदी के अश्क बार है हम। सलाम लीजिए आखा के सोगवार है हम, सलाम लीजिए आखा के सोगवार है हम। नबी के लाल पे फरजंद फातिमा पे सलाम, सलाम शहीदान करबला पे सलाम। जहरा जहरा फिर साल बहत्तर का, जहरा जहरा फिर साल बहत्तर का, जहरा जहरा लुम ये खबर हो गया कुर्बान गाजी फातिमा के लाल पर, ये कह के मान शुक्र का, ये कह के मान शुक्र का, सजदा अता किया बस भी करबला। अलविदा अलविदा ना शहीद बेखता, नाद दस्तने नवा शाह करबला। अलविदा अलविदा या शहीद बेखता, नाद दस्तने नवा है करबला। कर कबूल बहन का सलाम या हुसैन, बराबर।